अल्लाह देख रहा है। एक छोटा सा लड़का अहमद बाजार से जा रहा था। रास्ते में उसे जमीन पर पैसों से भरा हुआ वॉलेट मिला। उसने वॉलेट उठाया, अंदर बहुत सारे पैसे थे। उसका दिल चाहा कि पैसे रख ले, कोई डेज भी नहीं रहा था। बेटा लोग ना भी देखें, अल्लाह हमेशा देख रहा होता है। ये रहा आपका वॉलेट। शुक्रिया अहमद भाई। मैंने कुछ नहीं किया, मुझे सिर्फ अल्लाह को जवाब देना है। ईमान वही है जब आप सही काम करें, चाहे कोई देख रहा हो या नहीं।